कल राजा के जैसा जीना है, आज मजदूर के जैसा खटो, अपने आप को बनाओ। कल मजदूर जैसा बनना है तो आज राजा जैसा जियो, पूरा भौकाली छाटो। बाप चले अंधेर में, बेटा के नाम पावर हाउस। पूरा चलो, कोई दिक्कत नहीं है। एक वक्त आएगा, एहसास हो जाएगा। समय पे जिसने बदलाव नहीं किया, समय ने उसको यूं बदला, वो कहीं का नहीं है। नोकिया का नाम सुना है? एक समय में भौकाली था पूरे गांव में, जिसके पास नोकिया होता था दूसरा लोग देखने के लिए जाता था। आज नोकिया का नाम और निशान, इसमें से कोई किसी के पास नोकिया नहीं होगा। काहे? और एंड्रॉइड को अपनाया नहीं, जमाने के अकॉर्डिंग अपने आप को अपडेट नहीं किया, पूरा फेंका गया। जहाँ पे ओप्पो वीवो का नाम भी नहीं था, वो लोग आके मार्केट में नाम बना लिया। क्या बोला? समय पे बदलाव जरूरी है। आपका फोन भी सॉफ्टवेयर अपडेट मांग रहा है, आपका लैपटॉप मांग रहा है, लेकिन आप अपने दिमाग को कुछ अपडेट नहीं कर रहे हैं। जो थे, जो हैं, आगे भी वही रहेंगे, जो होगा देखा जाएगा।